सुपर हिट्स 93.5 रेड एफएम, मेरा नाम है अनिमेश और इंडियन आइडल जूनियर टॉप 10 कंटेस्टेंट्स के साथ एक के बाद एक मेरी यानी कि अनिमेश की बातें हो रही है। और अब हमारे साथ है हमारे कोलकाता की, वेस्ट बंगाल की, 9 साल की हैं सोनाक्षी कौर, जिनके साथ हमारी बातें होने वाली है। जब भी इन्हें मैं टीवी में देखता हूँ, मुझे लगता है कि जी हाँ, हमारा कोलकाता कुछ करके दिखा रहा है। सोनाक्षी, फर्स्ट ऑफ ऑल अ वेरी वार्म वेलकम टू यू ऑन रेड एफएम। टॉप से के आगे तुम्हारे जानते चाहिए वो कैमोन लगे, कोलकाता की शान आपको कहा जाता है। सोनाक्षी कार को आप बहुत अच्छा गा रही हैं। कोलकाता में कुछ था को तुम्हें कोलकाता है? बागा ज्योति ने था को मेरे घर के बहुत नजदीक रहती हैं आप, चालीगंज के बहुत नजदीक रहती हैं। बागा ज्योति थे कि तुम्हें सोया मुंबई पहुंचे गए छो और खूब टॉप 10 कंटेस्टेंट मध्य एक्जन हो गए छो। कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा कि मैं टॉप 10 में हूं। अच्छा, जजेस नहीं बोलो, तुम्हारे श्रेया घोषाल कैमन लगे? खूब भालो लगे, खूब भालो लगे। अच्छा, विशाल ददलानी, विशाल सर, वो विशाल सर को भालो लगे तो श्रेया दीदी बेसी भालो लगे। ओके, एक गान हो जाए सोनाक्षी, पूरा कोलकाता गोटा कोलकाता तुम्हारे सुन से, चलो एक गान हमें सबा सुनते चाहब। অসাধারণ, কাঁপিয়ে দিয়েছো, খুব সুন্দর গিয়েছো। সোনাক্ষী, যদি ইন্ডিয়ান আইডল জুনিয়র জিতে যাও কি করবে সব থেকে? সব থেকে আগে কিছুই করব না, এটা তো আর শেষ কম্পিটিশন না, আমি আরো পরে আবার আরো গান শিখবো, আরো ভালো করে গাইবো, আরো ভালো করে গাইবে। ওকে, 40 লক্ষ লোক তোমাকে শুনছে অন রেড এফএম কলকাতায় রাইট নাও, ওদেরকে কিছু বলতে চাও? তুমি কি রেড এফএম শোনো, রেড এফএম শোনার সময় পেতে? আরে হ্যাঁ শুনি। ও শোনো, আচ্ছা চলো, তুমি এবারে কি বলতে চাও, যা তোমাকে শুনছে, তোমার বন্ধুরা শুনছে, কলকাতার লোকরা যা শুনছে, তারে কিছু বলতে চাও? হ্যাঁ, আমার গান যদি আপনাদের ভালো লাগে তাহলে আমাকে প্লিজ ভোট করুন, যাতে আমি আগে গিয়ে আরো ভালো করে গান গাইতে পারি। डेफिनेटली, थैंक यू सो मच सोनाक्षी, हम भी चाहेंगे कि आप और अच्छा गाएं और इसी तरह इंडियन आइडल जूनियर की ट्रॉफी जो है वो जीत जाए। थैंक यू सो मच सोनाक्षी। हमारे साथ थी वेस्ट बंगाल कोलकाता यानी कि बाय, हमारे साथ थी सोनाक्षी कौर जो 9 साल की है, सबसे छोटी और बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट माना जा रहा है इंडियन आइडल जूनियर की। 93.5 रेड एफएम बजाते रहो।